أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرے انتہائی مہربان دوستو میری آج کی جو یہ ویڈیو ہے یہ صرف ذمہ داروں کے لیے نہیں ہے بلکہ ہر اس آڑتی کے لیے اس مڈل مین کے لیے اس ملر کے لیے اس اونر کے لیے جو کسی نہ کسی شکل میں غلے کو محفوظ کر رہا ہے یا جو کسی نہ کسی صورت میں جو ویٹ جو ایگریکلچر کموڈیٹیز ہیں ان کو ان کے ساتھ اس کا بزنس ہے یہ میری آج کی جو ویڈیو ہر اس دوست کے لیے آج یہ میں جس ٹاپک بحث کرنا چاہتا ہوں وہ ہے آپ کے جو سٹورڈ گرین پیسٹ ہیں ایک اندازے کے مطابق سٹورڈ گرین پیسٹ ان کو دوسرے بڑے آسان الفاظ میں کہتے ہیں کہ یہ دیز آر پبلک اینیمیز سٹورڈ گرین پیسٹ اور سٹورڈ گرین پیسٹ پوری دنیا میں جہاں جہاں ایگریکلچر ہو رہی ہے جہاں جہاں غلہ اگایا جا رہا ہے وہاں یہ سٹورڈ گرین پیسٹ موجود ہے ایک اندازے کے مطابق کہ پوری دنیا میں جتنا غلہ پیدا ہوتا ہے اس کا ون تھرڈ جو ہے ون تھرڈ وہ سٹورڈ گرین پیسٹ اس کو ضائع کر دیتے ہیں اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ کتنا اہم مطلب موضوع ہے اور اس پہ کتنا اچھی طریقے سے ہمیں اس کو فالو کر کے اس کو اپنا کنٹرول کرنا چاہیے یہ اس کی جو نوعیت ہے اس کے جو نقصان کرنے کی جو نقصان یہ سٹورڈ گرین پیسٹ یہ مختلف ملکوں میں مختلف ہے جن ایریاز میں ہیومڈ کلائمیٹ ہیومیڈیٹی زیادہ ہے وہاں ان کا نقصان زیادہ ہے جہاں ہیومیڈیٹی اس لیول کی نہیں ہے جس وقت وہ اپنا وہ پیریڈ ہوتا ہے جو اس کا اسٹوریج پیریڈ ہوتا ہے تو وہاں اس کا اتنا ہی نقصان اس کا تھوڑا کم ہے لیکن نقصان ہے لیکن اور جو نقصان میں نے آپ کو بتایا کہ وہ ون تھرڈ آف جو ٹوٹل پروڈیوس ان دا ورلڈ ہے وہ ضائع ہو جاتی ہے ڈیو ٹو سٹورڈ گرین پیسٹ تو لہٰذا ان کا ایک بہت بڑا خیال کرنا چاہیے اب دو چیزیں ہیں سٹورڈ گرین پیسٹ میں ایک جب آپ نے کوئی پروڈکٹ آپ نے ویٹ سٹور کرنی ہے آپ نے چنے سٹور کرنے ہیں آپ نے دالیں کرنی ہے آپ نے ایون کہ آپ نے آلو سٹور کرنے ہیں یا آپ نے کوئی اور ایسی فصل جو وہ سٹور کرنی ہے وہ ڈیو ٹو ان پیسٹ کی وجہ سے آپ کا نقصان ان کو ہوتا ہے تو لہٰذا اس کے لیے جو آپ نے جو احتیاطی تدابیر ہیں وہ بڑی ضروری ہیں اس میں جو احتیاطی تدابیر ہیں وہ پہلی چیز ہے کہ آپ کے جو پری سٹوریج آپ نے جو سٹور کرنے سے پہلے آپ کا بن ہے آپ کا کوئی کسی کمرے میں آپ کر رہے ہو آپ کا کوئی اس سے بڑی کوئی اور کوئی ایسی کوئی چیز مطلب سپوز ایون کہ آپ نے اپنے گھر کے اندر آپ کے وہ جو بن ہے وہ چھوٹے چھوٹے جو ٹین کے بنے ہوئے ہیں اس میں آپ نے وہ کرنا ہے گھر کے گھر سال کے دانے آپ نے جہاں رکھے ہوتے ہیں یا ایون کہ ہمارے اب وہ برولوں کا رواج کچے بڑولے ہوتے تھے اب بھی دیہاتوں میں وہ برولے موجود ہیں یہ سب جگہ پہ جہاں جہاں آپ نے غلہ سٹور کرنا ہے ان کے لیے یہ ایک مطلب میری جو گزارشات میں کرنا چاہ رہا ہوں وہ بڑی ضروری ہے سب تو پہلے جو چیز یہ ہے اگر آپ بن کے اندر ہیں کہ بن کے اندر وہ سٹور سے پہلے آپ نے اس کے جتنے ایک تو اس کی جو دیواریں ہیں ان کو آپ نے صفائی کرنی ہے آپ نے اس کے جو فین جہاں وہ آپ نے کرنی ہے آپ کے جو کلینک فین جہاں جو ڈورز ہیں ان کو صفائی کرنی ہے آپ نے اس کے جتنے کیسز ہیں جو اس میں دراڑے ہیں دراڑے ان کے اندر بھی وہ بعض کو ہربر کر جاتے ہیں آپ کے پیر انسیکٹ پڑے رہتے ہیں اور وہ بھی اگر وہ آپ نے دراڑے ٹھیک نہیں کی آپ نے ان کو ریپیئر نہیں کیا آپ نے ان کو صفائی نہیں کی تو وہ وہاں سے بھی نقصان پہنچا سکتے ہیں ایون آپ کے جو مطلب ایون جو آپ کے اگر چھت ہے تو اس کے اوپر اگر فالس وہ روف لگی ہوئی ہے فالس فلورنگ ہے تو اس کو بھی صفائی کرنا ضروری ہے یعنی یہ ضروری ہے اچھا اسی طریقے سے آپ نے اگر آپ کے پاس کمرے ہیں یہ بنز ہیں آپ نے ان کو پہلے ان کو جہاں آپ نے سپرے کرنا ہے ان کو صاف صفائی کرنی ہے وہاں ان کو غلہ رکھنے سے پہلے آپ ان کو سپرے بھی کریں تاکہ کسی قسم کے جو کوئی میگرز ہوتے ہیں جو لارگے ہوتے ہیں یا کوئی ایگز ہوتے ہیں وہ مطلب وہ سارے ختم ہو جائیں اب اس کے لیے سپرے کرنے کے لیے سائبان کا جو پروڈکٹ ہے چیز اور سپر ہے یا اس کے پاس سائبر میتھین ہے آپ اس کو آپ سپرے کریں گے تو اس سے آپ کا وہ جو سارا جو ہے وہ ٹھیک ہو جائیں گے اس سے وہ جو کیڑے ہیں وہ جو سارے ختم ہو جائیں گے ان کو جو اس کو یہ آپ کر سکتے ہیں اس کے بعد جب آپ نے غلہ سٹور کر لیا جب آپ نے رکھ لیا اس کے بعد آپ نے اس کو جو سٹور کرنا ہے تو سٹور کرنے کے بعد
मैं इस वक्त खास तौर पे जो ये जो अपने हमने जो गंदम स्टोर कर लिए हैं अपने घरों के अंदर, जो हर घर की जरूरत है, भ्रमणों के अंदर ये वो जो छोटे छोटे वो टीन हमने बने होते हैं, कोई 20 मन के, 25 मन के, कोई 50 मन के होते हैं, उनके लिए वो जो है उसके लिए ये है कि आपने जब स्टोर करना है, प्री स्टोरिंग में, प्रिवेंटिव में ये किया जाता है कि आपने जो गला स्टोर करना है उसका जो मॉइस्चर है वो तो 10 और 12 से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर आप ज़्यादा को मॉइस्ट मतलब वो करेंगे, आपकी जो मेज़ है आपने वो काली, वो 18-20 उसका ह्यूमिडिटी ज़्यादा है या उसकी मॉइस्चर ज़्यादा है, या इस तरीके से आपकी जो आपने जहाँ राइस आपने स्टोर की अब उसकी मॉइस्चर ज़्यादा है, तो वो आपका वो स्टोर ग्रेन जो पेस्ट है वो उसको लॉस कर सकते हैं। लिहाजा आपने जो प्री जो उसके मेयर्स हैं, प्रिवेंटिव मेयर्स हैं, उसमें ये भी है कि आपको जो स्टोर का जो अपने जो ग्रेन आपका उसको जो ह्यूमिडिटी लेवल है वो 10 और 12 से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। जितना ज़्यादा हो जाएगा तो उसका वो इन्फेस्टेशन के चांसेस वहाँ ज़्यादा होते हैं, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा आपने ये करने के बाद, अच्छा कुछ जो पेस्ट होते हैं वो आपको जो वेरी कूल एनवायरनमेंट है आप उसमें रखते हैं तो वो पेस्ट जो खत्म हो जाते हैं। मतलब कोई आपने गला रखा, आपके पास अगर इस किस्म की फैसिलिटीज हैं, आपने वो गला रखा और जहां आपने बिल्कुल 0 डिग्री फॉरेनहाइट पे अगर आपने वो गला 4 दिन के लिए रख लिया तो वो सारे आपके पेस्ट किल हो जाते हैं, इस तरह भी होते हैं। समटाइम्स अगर आपके पास टेम्परेचर की मतलब आपके पास इस तरह के बेंड्स हैं जहाँ आप जो वो जो उसको हार्ड उसको बना सकते हैं, उसको जो गर्म कर सकते हैं, तो अगर आपको उसका अगर आप कुछ 130 डिग्री फ़ारेनहाइट तक अगर आप उसको ले जाते हैं तो वो अगर आप उसको 3 महीने के लिए, 3 दिन के लिए रखेंगे तो वो आपकी जो फसल है 3 दिन से लेकर 3 महीने तक वो आपकी फसल वो महफूज हो सकती है। लिहाजा मुख्तलिफ किस्म के पैरामीटर्स है हर फसल के, ये डिपेंड करते हैं कि आपने कौन सी स्टोर जो प्रोडक्ट है वो किस एरिए में आपने स्टोर किया है, किस जगह पे आपने स्टोर किया है, किस तरह के आपके पास बिन्स हैं, ये जो आपके पास जो स्टोरेज कंडीशन है या जो स्टोरेज प्लेस है वो किस किस्म की, आप उसने आपने उसके हिसाब से आपने उसको अपना जो है ना अपनी स्ट्रेटजी चेंज करनी है। इस हवाले से मैंने पहले भी गुजारिश करता रहूँ और फिर इसमें गुजारिश करूँ, अगर किसी दोस्त का कोई मसला हो, किसी किस्म का क्वेश्चन हो या कोई अपना वो पूछना चाहता हो, उसकी कोई समझ ना हो, वो प्रोडक्ट स्टोर करना चाहता है, तो वो आप साहिबान के नुमाइंदे मुझसे टेलीफोन पर रब्ता कर सकते हैं या साहिबान के नुमाइंदगान पाकिस्तान में हर जगह पे जहाँ जहाँ एग्रीकल्चर है वहाँ वो साहिबान के नुमाइंदगान मौजूद है, साहिबान की फ्रेंचाइजी मौजूद है, आप उनसे फ्रेंचाइजी से हमारा नंबर लेके साहिबान तक आप पहुँच सकते हैं, हमारे हेड ऑफिस के नंबर मौजूद है, वहाँ से आप उनको कह सकते हैं कि मुझे हमें अरशद रिजवी से बात करनी, या वहाँ हमारे दफ्तर में भी एक्सपर्ट मौजूद होते हैं, वहाँ उनसे आप बात करके तो अपना मसला आप हल करवा सकते हैं। अब ये है कि एक तो ये होगा चीज़ा सुपर का मैंने कहा स्प्रे कर दें या आप उसमें साइपर मेथिन का दीवारों के ऊपर स्प्रे कर दें तो वो उसमें आपका मसला अच्छा। दूसरी बात, जब आपने ये अपने गला महफूज कर लिया उसके बाद आपने साइबान ने ये प्रोडक्ट इंट्रोड्यूस किया है अनाज गोली एल्यूमिनियम फॉस्फेट अच्छा अब ये अनाज गोली इंतहाई इफेक्टिव है, जिन दोस्तों ने मतलब पिछले सालों में यूज़ किया इंतहाई इफेक्टिव है। आपने इसके लिए ये रखना है कि आपने अगर आपका वो कंट्रोल्ड किस्म के मतलब स्टोर्स हैं तो उसके लिए आपने 8 मन के लिए आपने एक गोली रखनी है 8 मन के लिए। सपोज आपने क्या रखा है कि आपने जो अगर आपका ऐसा कोई बिन है जिसमें 25 मन है आपके दाने आ सकते हैं, आपने वो जो रखा हुआ है या भरोला है 25, आपको उसको 3 से 3 गोलियाँ उसके लिए काफ़ी हैं। अब हमारा जिम्मेदार बाज को दोस्त क्या करते हैं कि बाज को या वो नीचे रख देते हैं या वो गोलियाँ जो है ना वो किसी बर्तन में या वो उसके वो अपना वो किसी लेके कपड़ा लेके उसके अंदर बांध के तो वो नीचे रख देते हैं या दरमियान में रख देते हैं या ऊपर रख देते हैं, बिल्कुल ऐसा नहीं है। आपने ये करना है कि आपने वो जो किसको छोटे से बर्तन लेके आपने वो जो गोलियाँ हैं वो आपने ऊपर अगर वो बिन है तो आपने 3 गोलियाँ आपने एक इधर रख दी एक उधर रख दी आपने ऊपर रख देनी है, और चूंकि इसमें जो फॉस्फीन गैस है वो जब निकालेगा तो वो पूरी हर जगह पर जहाँ जहाँ वो स्टोर ग्रेन वो पेस्ट पड़े हुए हैं वहाँ उसको वो उसका सांस बंद कर देगा। तो लिहाजा ये आपने बिल्कुल नहीं करना कि आप चूंकि वहाँ से गैस का खराज होता है वो ज़रा मुश्किल हो जाता है नीचे से, लिहाजा क्योंकि इसको फिर आपने क्या करना है कि जितना इसमें आपने इसके जितने जो स्टोर गला स्टोर करने के बाद आपने उसको बंद कर देना है ताकि किसी किस्म का कोई जो सुराख है जिसमें से कोई एयर आ सके या जिसमें कोई ह्यूमिडिटी जा सके तो वो उसके लिए वो नुकसान दे सकता है। तो लिहाजा आपने उसको बिल्कुल एयर टाइट करना है, आपका ब्रोला जो है आपने उसको या आपका जो बिन है आपने उसको या आपका जो बड़े एरिए पे आपने रखा है जिस तरह मतलब पॉस्को वाले रखते हैं आपने अगर वहाँ रखनी है तो आपने गोलियों की यही रेशो रखनी है,
आपने 8 मन के लिए एक गोली रखनी है और आपने उसको मुख्तलिफ एरियाज में वो स्कैटर कर देना है, रख देनी है ताकि, और उसके बाद आपने उसको एयर टाइट कर देना है। एयर टाइट के लिए आप उसको, अगर कोई लोहे की चीज़ है तो आप उसको मतलब वेल्डिंग भी करवा के उसको एयर टाइट कर सकते हैं, और अगर वहाँ से जहाँ से वो दरवाज़ा होता है, जहाँ से आप वो निकालना होता है, वहाँ उसको आप उसको मिट्टी के साथ, गारे के साथ भी आप उसको एयर टाइट कर सकते हैं। इसी तरीके से अगर आपका वो बड़े बड़े स्टोर हैं, बिन्स हैं, उनको भी आपने इसी तरीके से आपको करके आपने उसको एयर टाइट, मकसद ये है आपने उनको एयर टाइट करना है। और उसके लिए आपने जो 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 अनाज गोली है वो रखनी है। ये अनाज गोली तकरीबन कोई 20-25 दिन 30 दिन मतलब अगर पड़ी रहेगी तो उसके बाद आप जो गला निकालेंगे, आप उस गले को आपको उसको फिर धो के आप उसको इस्तेमाल कर सकते हैं, आपको कोई नुकसान नहीं है। इस तरीके से आपकी जो फसल है वो काफ़ी देर तक महफूज रह सकती है। तो लिहाजा मैंने जैसे गुजारिश की है कि ये इंतहाई नुकसानदेह चीज़ें हैं, ये जो स्टोर ग्रीन पेस्ट हैं जिसमें ये बीटल्स होती हैं, जिसमें वीवर्स होती हैं, बीटल्स हैं, खपरा जो है वो जो उसमें जो ट्रोकोडर्मा एक स्पीशीज़ होती है, और वो जो ट्राइबोलियम स्पीशीज़ हैं, ये जो कोई होते हैं जिसमें वो जो बिल्कुल उसके जो सूंड की तरह उसकी वो उसका होता है आगे से मुंह के उसके आगे जो एंटीना होता है ये उसके साथ, वो बिल्कुल वो जाके वो बाज़ को होता है कि अच्छा दाने होते हैं उनको, वो दाने के अंदर वो जो है उसके जो वीवर होती है वो उसमें अपना वो जो नोज जो है वो इंजेक्ट कर देती हैं और उसको फिर वो खाना शुरू करती हैं और वो स्टार्च खाती हैं। अब जब स्टार्च खा ली उसके बाद क्या होगा कि कुछ होते हैं जो प्रेस होते हैं वो जो अंदर वो जो सुराख बने होते हैं वो जो डैमेज गला होता है उसके अंदर जाके फिर अंदर वो जाकर सारा सफाई कर देते हैं। हम समझते हैं कि हमारा गला महफूज है, लेकिन जब आप जाकर देखते हैं वहाँ ट्राइबोलियम भी मौजूद होती है, ट्राइकोडर्मा भी मौजूद होता है, और वो सारी की सारी हमारी फसल तबाह हो जाती है, हमारी जो प्रोड्यूस है वो तबाह हो जाती है। तो लिहाजा इसके लिए मेरे भाई बड़ा मतलब मोहतात होने की जरूरत है, आपने जो प्रिकॉशनरी मेजर वो भी करनी है और आपने जो पोस्ट स्टोरेज मेजर है वो भी करनी है, जिसके लिए मैंने आपको बताया आप उसको अनाज गोली जो है और पहले के लिए करने के लिए आप उसको मेथिन का स्प्रे कर सकते। तो थैंक यू वेरी मच, ये बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपका बहुत ज़्यादा इससे नुकसान होता है। और तो लिहाजा अपने गले को, अपनी जो अपनी आपकी जो साल की मेहनत होती है आपका उसको उसको महफूज बनाएं। ये सिर्फ ये घर के लोगों के लिए भी है जो आर्थिक साहबान होते हैं, जिन्होंने इवन की जो गवर्नमेंट के जो डिपार्टमेंट पास्को है इसने परचेज की है, अब इसका जो एक तो कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट है जिसमें वो कमरों के अंदर रखी होती है, जिसमें जो दूसरे जो होते हैं ओपन रखी होती हैं, और ओपन के लिए भी आपने ये करना है कि आपने बिल्कुल उस तरीके उसके ऊपर तरपाल लगा के जहाँ ओपन ढेरी लगी होती हैं आपने जो रखे हैं वहाँ आपने मुख्तलिफ स्कैटर्ड एरिया में ये गोली रखनी है, और गोली रखने के बाद तरपाल रखी और उसके नीचे से बिल्कुल आप उसको वो सील कर देना है ताकि उसमें एयर ना जा सके। तो थैंक यू वेरी मच, मेरा ख्याल है कि आपको ये मेरी जो गुजारिशात हैं ये यकीन पसंद आई होगी। मैं बिल्कुल वही मैं टेक्निकल साइड पे नहीं जाता, मैं आपको उसको लाइफ साइकिल बताना शुरू कर दूँ उसका फ़ायदा कोई नहीं है, मैं सिर्फ जो प्रैक्टिकल चीज़ें हैं सिर्फ आपको एक ग्लासेस बताता हूँ ये लास्ट क्या कर सकती हैं और उसके लिए आपने प्रैक्टिकल इसका रेमेडियल मेजर्स क्या है जिसको आप जिस पर आप अमल करके तो आप अपनी चीज़ को महफूज कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच, आपको मेरी ये जितनी वीडियोज़ हैं यकीन पसंद आई होंगी, काफ़ी लोगों का अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है, तो मेरी गुजारिश होगी कि जो अभी लोग देख रहे हैं ये चैनल को सब्सक्राइब करें और उसके साथ जो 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 अलार्म वाला बटन है वो भी आप करें ताकि जो जो आपको मेरी जो मैं नए जो नई वीडियोस आएंगी आपको जैसे मैं वो अपलोड करूं आपको उस वक्त उसका पता चल जाए और उससे आप इस्तेफादा हासिल कर सकें। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू वेरी मच, अल्लाह हाफिज़।